सो है गाइस, फिर से अपने मोटो व्लॉगिंग के सेटअप पे। तो गाइस मैं जो अभी जा रहा हूँ अपने रास्ते से, जो बाइक गिर गई थी तो पीछे का जो कौल है ना वो टूट चुका था। तो गाइस अभी मैंने वो कल मार्केट जाके ले लिया था। तो अभी हम जा रहे हैं अभी गैरेज के ऊपर और इसका जो फाइबर डालेंगे। तो गाइस जरा काफी दिनों से वीडियो नहीं आ रहा था। मुझे अभी धीरे धीरे बाइक पूरी मॉडिफिकेशन करना है, चालू है अभी, मतलब मॉडिफिकेशन करना है तो चालू है अभी। तो चलो गाइस थोड़ी बाइक खींचते हैं। ओ गाइस चेक करो, होंडा सिटी, बहुत ही क्लासिक गाड़ी गाइस ये भी। एक टाइम में मुझे बहुत पसंद हुआ करती थी गाड़ी, पर अभी हमें पसंद है फॉर्च्यूनर। भाई घोड़ा है घोड़ा। उसकी जो बात है ना गाइस फॉर्च्यूनर की, वो बात अलग ही है। गाइस कल तो इलेक्शन था ना, कल का चुनाव था, इसलिए बहुत ट्रैफिक होंगे आज गांव में। ये कल पूरे मार्केट बंद थी ना, मतलब ज्यादा मार्केट चालू नहीं थी, पूरी दुकानें वो वगैरह बंद थी, तो आज ज्यादा गर्दी होंगी। तो बाइक को वॉशिंग भी करना है, बहुत काफी भर चुकी है पूरी गुलाल में। वो कल इलेक्शन की वजह से घर गाड़ी बाहर खड़ी थी ना, तो पूरी गुलाल वगैरह में भर चुकी है। भाई ये मेरा छोटा भाई यहाँ पे जो काम करता है। ले भजन पकड़ बोला। क्या बोलूं मैं। चलो गाइस मैं बाइक को यहाँ पे खोल लेता हूँ ताकि उसकी वॉशिंग में पूरी खोल के करने वाला हूँ अभी, क्योंकि पूरी धूल मिट्टी लग चुकी है इसमें। काफ़ी दिनों से उसको वॉश नहीं कराया है मैंने, तो फटाफट से चलो इसको खोल लेता हूँ मैं। तो बाइक तो अभी खुल चुकी है पूरी, अब उसको लेके जाते हैं हम लोग वॉश करने के लिए। चलो गाइस आपको मिलती है वॉशिंग सेंटर पे। चेक करो भाई, अब थोड़ी अच्छी लग रही है बाइक थोड़ी धोने के बाद, क्योंकि अब काफ़ी धूल मिट्टी बैठ चुकी थी गाइस इस पर। और ये पिकअप भी बहुत कम कर दी, तो इसके क्लच प्लेट भी डाल देते हैं। चेक करो गाइस, अभी क्लच प्लेट डाली जा रही है अपनी बाइक में। और मुझे कोई भी एंगल से गाइस मेरी बाइक मुझे लग नहीं रही है, क्योंकि मैंने गाइस उसके पूरे पार्ट ओपन कर लिए हैं। देख सकते हो आप कैसी लग रही है बाइक। सो गाइस अपनी गाड़ी तो अभी रेडी हो चुकी है। हाँ हाँ। सो गाइस अभी ट्रायल पे निकला हूँ मैं। पिकअप तो कुछ थोड़ा तो फर्क समझ में आ रहा है पिकअप का। तो गाइस इधर से हाईवे पे निकल जाते हैं अपन। सो गाइस अभी मैंने जो गाड़ी का भी काम वाम थोड़ा जो पिछला फाइबर टूटा था गाइस वो भी डाल दिया है। गाइस काफी टाइम हो गया यार, बहुत दोपहर में 1 बजे आया था मैं।
अभी कुछ लगभग 5:30 बज रहे हैं। अब जाते थोड़ी राइड मारते हैं, फिर घर के लिए निकल जाएंगे। थोड़ा हाइपर राइड करेंगे, देखते गाइस। पिकअप तो बढ़ चुका है गाइस बाइक का। ओ भाई वर्टेक नहीं मारने दे रहा भाई बंदा। रेड लाइट लगी यार। तो शाम में तो रेड लाइट चालू हो जाती है, मुझे क्या दिक्कत है रेड लाइट से। आई काफी बंदा रहा है। भाई बाकी क्लासिक में जा रहा है भाई भगाने के लिए। इसके टायर बबलिंग मार रहा है गाइस, टायर भी चेंज करना है मुझे भी इसके। ऐसी बबलिंग मार रहा है गाइस टायर। अब से गाइस मैं कंटिन्यू ब्लॉग डालूंगा, तो भी मेरा जो काम था, मतलब बाइक में जो काम वगैरह था वो सब कुछ था, मेरा तो फाइनल खत्म हो चुका है। थोड़ा कुछ काम बचा है, थोड़ा बहुत जो काम बचा है अभी वो उसको मतलब बाद में करेंगे। और अपने को भी इसमें रैपिंग भी हाय हाय करना है। और तो मैं भी सोचा हूँ इसमें रैपिंग कौन सी करना है और कौन सी नहीं, कुछ मुझे इतना आइडिया नहीं है। देखते हैं गाइस, अब जैसा ही बनता है वैसा आपको अपडेट दे दूंगा मैं। और गाइस आपको भी कमेंट करेंगे मुझे, अगर रैपिंग ये करो वो करो तो गाइस मुझे बता देना। तो गाइस अभी तो हम खाजिया मियां चौक में हैं। एक बार दिला दे। रिएक्शन देखा इस लड़की का। ओ भाई तो गाइस काफी लंबी राइड ले लिया हमें। तो गाइस अब जाते हैं हम घर के लिए, निकल चुका हूं मैं भी। आपको इसका मैं फाइनल लुक भी बता दूंगा आगे जाकर, कैसे लग रही है अपनी बाइक और कैसे नहीं। तो गाइस अब थोड़े बाइक को खींचते हैं। काफी मजा रहा है बाइक कितने में। क्या रे भिकमंगिया, क्या देख रहा है? गाइस बस प्रॉब्लम बस टायर की रही है मेरी। जो टायर है ना बहुत बबलिंग कर रहा है, मुझे डर लग रहा है। मतलब बाइक खींचते समय मेरे कैसा मतलब बबलिंग मार रहा हूँ। भाई ये लड़का ना मेरा आगे बहुत तेज तेज चल रहा है, स्प्लेंडर वाला। उसको फ्लैग ला दूंगा मैं।
गाइस वो भी मेरे से आगे आगे भगाने की कोशिश कर रहा है, रास्ता सही नहीं है, उसको सबसे पीछे कर रहे थे हम लोग। यहाँ तो दो गाइस को डाला। ले भाई पहले बात आपको मेरे बाइक का रिव्यू बता देता हूँ कैसा रहता है कैसा नहीं। तो चेक करो गाइस अपने बाइक का लुक। तो गाइस काफी लुकेटेड लग रही है अपनी बाइक। तो गाइस मैंने इसका मतलब पीछे का जो ये था मडगार्ड वगैरह वो निकाल लिया है, और ये टेल लैम्प असेंबली मेरे पास मतलब वो भाई के पास अवेलेबल नहीं था, तो भाई ने बोला मैं आपको 2-3 दिन में ऑर्डर करके मंगवा देता हूँ। इधर मतलब बंदे लोग मुझे मतलब घुर घुर के जा रहे हैं, मतलब इनको यूनिक लग रहा है, हेलमेट के आगे कैमरा लगा है तो यहाँ पे इतना पता नहीं ना। तो गाइस ठीक है, आप देख सकते हैं अपनी बाइक का लुक। तो अब निकलते हैं घर के लिए। Oh my god! रिएक्शन देखो गाइस, भाई रिएक्शन। चलो भाई कब पीछे भाई की गाड़ी नहीं चल रही है पीछे। तो फाइनली गाइस अपने घर पे पहुंच चुके हैं अभी।